एक किसान सेब बेचने के लिए बाजार जा रहा होता है। रास्ते में वह बहुत थक जाता है और उसे बहुत तेज प्यास लगती है। पास में एक नारियल का पेड़ देखकर वह उस पर चढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन अचानक उसका हाथ फिसल जाता है और वह नीचे गिर जाता है। गिरने के कारण किसान को दिल का दौरा पड़ता है और वह बेहोश हो जाता है। पास ही एक कुत्ता यह सब देख रहा होता है। वह तुरंत किसान की मदद के लिए आता है और उसके सीने को दबाकर उसे सीपीआर देने लगता है। कुत्ते की इस सूझबूझ और समय पर की गई मदद की वजह से किसान की जान बच जाती है और वह ठीक हो जाता है। और अब तक कोई लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया